بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي خلقنا وهدانا إلى صراط مستقيم وصلى الله على نبينا على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين محترم سامعين الكرام علماء ملت اسلامیہ دینی ملی بھائیوں دوستوں اور لائق احترام بزرگوں آج مورخات 6 جمادی الاولی 1420 ہجری مطابق 17 اگست 1999 بروز منگل کا یہ دینی ملی اور اصلاحی پروگرام منجانب مکتب دعوت و ارشاد صلاحیہ جدید مملکت سعودیہ عربیہ ریاض کی طرف سے مکتب کے لیکچر ہال میں منعقد کیا گیا ہے ہم جملہ سامعین کا مدیر مکتب اور ان کے ذمہ داروں اور جملہ دعائت مخلصین کی طرف سے خیر مقدم کر رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اپنے فاضل دوست و مخلص داعی فضیلت الشیخ سید معراج ربانی حفظہ اللہ فاضل مدینہ منورہ یونیورسٹی سعودیہ عربیہ کے بے حد ممنون مشکور ہیں جنہوں نے ہماری دعوت قبول فرماتے ہوئے ہم جملہ سامعین کی ہمت افزائی کی محترم فاضل دوست مخلص کی شخصیت محتاج تعارف نہیں محترم آج کل سعودیہ عربیہ کے منطقہ حائل کے اندر مرکز دعوت و ارشاد میں داعی کی حیثیت سے مقیم ہے واضح رہے کہ محترم فاضل دوست کی دعوت صرف مملکت تک ہی محدود نہیں ہے بلکہ آپ کی دعوت آل ورلڈ میں ہندی اردو زبان سمجھنے والوں تک ویڈیو آڈیو کیسٹس کے ذریعہ پہنچ رہی ہے اور لوگ الحمدللہ مستفید ہوتے ہوئے اپنے باطل و گمراہ کن عقائد سے توبہ کرتے ہوئے سنت نبی پر عمل کر رہے ہیں وَهَذَا مَنُ اللَّهِ عَلَيْنَا وَعَلَى جَمِيعِ الْمُسْلِمِينَ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملاحظہ آپ محترم فاضل دوست کی جملہ آڈیو ویڈیو کیسٹس ہمارے مکتب دعوت و ارشاد صلاحیہ جدید ریاض سینٹر سے حاصل کر سکتے ہیں آپ ہمارا پتہ نوٹ فرما لیں پوسٹ باکس نمبر 25 ریاض نمبر 11383 پوسٹ باکس نمبر 25 ریاض نمبر 11383 فون نمبر 498-2224 دوسرا فون نمبر 498-2225 فیکس نمبر 498-2228 آپ ہمیں خط لکھیں یا ٹیلی فون پر رابطہ قائم کریں یا فیکس کریں آپ فضیلت الشیخ کے جملہ آڈیو ویڈیو کیسٹس کے بارے میں یا اور جو کچھ استفسار کرنا ہے محمد اقبال سے ٹیلی فون پر رابطہ قائم کریں اب میں اپنے فاضل دوست مخلص داعی فضیلت الشیخ سید معراج ربانی حفظہ اللہ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ اسٹیج پر تشریف لائیں اور ہم سامعین کو اپنے موعظہ حسنا سے خطاب فرمائیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وقال تعالى في مقام آخر شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس خالق کائنات کے لیے لائق و زیبا ہیں جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مقدسہ پر جو ساری کائنات کے لیے رشد و ہدایت بنا کر کے بھیجے گئے عزیزان گرامی قدر معزز دوستو بزرگوں اور بھائیو کئی دنوں سے آپ حضرات کی خدمت میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو پہنچانے کی کوشش میں ہم سب لگے ہوئے ہیں اور تنہا ایک آدمی روزانہ پروگرام روزانہ دو دو تین تین گھنٹے تقریریں یقیناً طبیعت کی ناسازگی کا پتہ آپ کو میری آواز ہی سے چل رہا ہوگا الحمدللہ اس کی فکر نہیں ہے کہ آواز میرا ساتھ نہ دے اس کی فکر نہیں ہے فکر اس کی ہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح دعوت جیسے بھی تیسے ٹوٹے پھوٹے الفاظ ہی صحیح میں آپ حضرات تک پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں اور اللہ وحدہ لا شریک سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب مسلمانوں کو صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے دوستو ہماری آواز پہ نہ جائیے گا چند معروضات چند گزارشات جو آپ کی خدمت میں لے کے حاضر ہوئے ہیں ان کے اوپر دھیان دیجئے گا جو باتیں قرآن کی ہوں گی یا مدینے والے کے فرمان کی ہوں گی انشاءاللہ تبارک و تعالی میرے عزیز اعلانات کے ذریعے آپ حضرات کو اس بات کا علم ہو چکا ہوگا کہ آج کے دن ہمارے اس تقریر کا ہماری اس مجلس کا موضوع کیا ہے ہماری اس مجلس کا موضوع ہے دین قائم کرو دین قائم کرو آئیے قرآن کریم کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات کے حوالے سے ہم یہ سمجھنے اور جاننے کی کوشش کریں کہ اتنے بڑے فریضے کو قائم کرنے کا حکم اللہ وحدہ لا شریک قرآن کریم میں دے رہا ہے وہ کون سا دین ہے وہ کون سا دھرم ہے وہ کون سی فکر ہے وہ کون سا منہج ہے جو اللہ تبارک و تعالی ہمیں قائم کرنے کا حکم دے رہا ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آج ہمارے ماحول اور ہمارے ملکوں میں چاہے ہندوستان ہو یا پاکستان ہو یا بنگلہ دیش ہو قرآن اور سنت کی
عجیب و غریب تعبیریں کی جاتی ہیں, قرآن و سنت کے اصطلاحات کی عجیب و غریب ان کی تعبیریں کر کے اس کے معنی اور مفہوم کو بتلایا جاتا ہے, اور اس طرح سے ڈیڑھ ڈیڑھ اینٹ کی مسجدیں, ڈیڑھ ڈیڑھ اینٹ کے دینی ادارے, ڈیڑھ ڈیڑھ اینٹ کی تنظیمیں اور تحریکیں صبح و شام جنم لیتی ہیں, اور اپنے اپنے سمجھ اور اپنے اپنے فہم کے حساب سے امت کے اندر دین اسلام کی تشریحات کی جاتی ہیں, جس کی وجہ سے یہ عوام, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھولی بھالی امت گمراہیوں کے دلدل میں پھنس کر حیران و ششدر رہتی ہے. اور کچھ تو ایسے بھی ہیں جو ان جھگڑوں میں نہ پڑتے ہوئے جب وہ ان اختلافات کو دیکھتے ہیں تو وہ دین اسلام ہی کو خیر بات کہہ دیتے ہیں اور اس سے پہلو تہی اختیار کر لیتے ہیں, بلکہ مکمل دین اسلام کا انکار کر بیٹھتے ہیں. یہ بڑی افسوسناک بات ہے ہمارے ماحول میں. لیکن کیا اللہ اور اس کے رسول نے جس دین کے قائم کرنے کا ہمیں حکم دیا ہے, کیا اللہ اور اس کے رسول نے اس دین کا معنی و مطلب بھی بتلایا ہے یا نہیں بتلایا ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور یقیناً ہر مسلمان کا یہ فرض ہے, ہر مسلمان کے اوپر یہ واجب ہے اور کہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان رکھتے ہوئے اس بات کا عقیدہ رکھے کہ جو بھی کام بھلائی کے تھے, جو بھی چیزیں ہمیں جنت سے قریب کرنے والی تھیں, انہیں ہمیں اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں باخبر کر دیا ہے, اور جو بھی چیزیں ہمیں جہنم میں لے جانے والی تھیں اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں ان سے منع فرما دیا ہے. یہ ہم مسلمانوں کا ایمان اور عقیدہ ہونا چاہیے, اور ہم مسلمانوں کا یہ وشواس ہونا چاہیے, اس بات کے اوپر یقین ہونا چاہیے, جب ہی ہم سچے اور پکے مومن اور مسلمان بن سکتے ہیں. قرآن کریم میں اللہ وحدہ لا شریک نے دین کا کیا مطلب بتلایا؟ کسی نے آج ہمارے ملکوں میں دین کا مفہوم یہ بیان کیا کہ جی ہمارے حضرات, ہمارے علماء, ہمارے صوفیاء, ہمارے بزرگان دین جو مفہوم دین کا سمجھتے ہیں وہی مفہوم ہمارا بھی ہے, یعنی دین کا مفہوم شرک اور کفر اور بدعات کا ملغوبہ بتا دیا گیا, یہ دین اسلام ہے. یہی شرک, یہی قبر پرستی, یہی بدعقیدگی, یہی بدعات, یہی خرافات, یہی باطلی اور جاہلی رسم و رواج, یہی دین ہے, اسی کے اوپر عمل کرو, یہی اللہ رسول کا لایا ہوا بھیجا ہوا دین ہے. چنانچہ کچھ لوگ اس کی طرف مائل ہو گئے, کچھ لوگ پیدا ہوئے جنہوں نے دین کو سیاست کا نام دیا اور اپنی کتابوں میں لکھا کہ دین کامل یہ ہے کہ حکومت قائم کی جائے, ریاست قاہرہ کا قیام عمل میں لایا جائے. دین الہی کے قائم کرنے کا مطلب ان کے نزدیک یہ بنا کہ جناب عالی پوری حکمرانی اور حکومت قائم کی جائے, خواہ کسی بھی ذریعے سے ہو, خواہ امت شرک و کفر میں ملوث رہے. جب ایسے لوگوں سے پوچھا گیا کیا ایسے دین الہی کے قیام کی گنجائش اللہ اور اس کے رسول نے رکھی ہے کہ امت مختلف تفرقوں میں بٹی رہے, تو وہ کہتے ہیں ہم کسی کی فکر پر, کسی کی سوچ پر, کسی کے ذہن پر ہم قدغن نہیں لگاتے, اس نے جو دین سمجھا ہے وہ اپنے دین کے اوپر عمل کرے, دوسرے نے جو دین کا معنی اور مفہوم سمجھا ہے وہ اس کے اوپر عمل کرے, تیسرے نے جس طرح سمجھا ہے وہ اس کے اوپر عمل کرے. ہمیں تو صرف حکومت الہیہ کا قیام چاہیے, ہم تو صرف حکومت چاہتے ہیں, سیاست چاہتے ہیں, اور جب ہم حکومت حاصل کر لیں گے تب ہم دین قرآن و سنت اور دیگر چیزوں کو دنیا کے اندر نافذ کرنے کی کوشش کریں گے. اس طرح سے دین اسلام کے مفہوم کو بگاڑا گیا, دین اسلام کی تعبیرات کی گئیں, اور اس دین کے ساتھ وہ برتاؤ رکھا گیا کہ علامہ الحفیظ, میرے عزیز آؤ آج کی مجلس میں سمجھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کون سا دین اور اس دین کا معنی و مفہوم کیا ہے, کون سا دین ہمیں دیا ہے اور اس دین کو قائم کرنے کا ہمیں حکم دیا ہے. قرآن کریم کی وہ آیت کریمہ جو میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے, اللہ وحدہ لا شریک ارشاد فرماتا ہے شرع لکم من الدین
मा वस्सा बिही नूहन, कि ए दुनिया के लोगों, हमने तुम्हारे लिए वही दीन मुकर्रर किया है, हमने तुम्हारे लिए उसी दीन के ऊपर अमल करने को फर्ज करार दिया है जो दीन हमने नूह अलैहिस्सलाम को देकर भेजा था, जिस दीन के ऊपर अमल करने की वसीयत और नसीहत हमने नूह अलैहिस्सलाम को की थी, उसी दीन के ऊपर उसी दीन को तुम्हारे लिए भी मुकर्रर किया है। वल्लज़ी औहैना इलैक, और ऐ नबी वही दीन है जो नूह को दिया गया था, उसी दीन की वही भी हमने तुम्हारी तरफ की है, वही दीन दे करके हमने तुमको भेजा है। वमा वस्सैना बिही इब्राहिम, और वही दीन है जो हमने नूह को दे करके भेजा, जो ऐ नबी हमने तुमको वही की, वही दीन हमने इब्राहिम को दे करके भी भेजा था, वही दीन हमने मूसा को भेज दे करके भेजा था, वही दीन हमने ईसा अलैहिस्सलाम को दे करके भेजा था, और इन सबको हमने कहा था अन अकीमुद्दीन, कि तुम दीन को दुनिया में कायम करो, दीन को दुनिया में कायम करो, वला ततफर्रखु फी, और इस दीन में फिरतेबाजी ना करो, इस दीन में इख्तलाफ न करना, इस दीन को तकसीम न करना। हमने नूह से भी यही दरखा, हमने नूह को भी यही हुक्म दिया था, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तुम्हें भी यही हुक्म दे रहे हैं, जो हुक्म हमने इब्राहिम को दिया था, ईसा को दिया था, मूसा को दिया था, कि इस दीन को कायम करो, दुनिया के अंदर इस दीन के गलबे के लिए कोशिश करो, इस दीन का ख्याम करो। मेरे अजीज, आइए कुरान ही से पूछते हैं, रब अल्लाह रब्बुल इज्जत जी से सवाल करते हैं, ऐ बाप परवरदिगार, बात अभी समझ में नहीं आ रही है, कौन सा दीन दे करके तूने नबियों को भेजा था, कौन सा दीन दे करके तुमने नबियों को भेजा था, जरा अल्लाह उसकी वजाहत फरमा। कुरान करीम में अल्लाह वहदहू ला शरीक ने जिस दीन को देकर इन अंबिया को भेजा था, उस दीन की वजाहत फरमाई, और उठाओ कुरान करीम, देखो अल्लाह तबारक व तआला क्या इरशाद फरमाता है। अल्लाह फरमाता है वइला आदिन अखाहुम हुदन قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره, हमने कौम आद की तरफ हूद को भेजा, जो नबी हैं रसूल हैं, हमने हूद को भेजा, और हूद को हूद ने जाकर के अपनी कौम से क्या कहा, ऐ मेरी कौम के लोगों, तुम्हें क्या हो गया है, तुम्हें क्या हो गया है कि अल्लाह को छोड़कर तुमने गैरों को अपना माबूद बना लिया है, गैरों को अपना माबूद बना लिया, उनकी इबादत उनकी पूजा पाठ तुमने शुरू की, अल्लाह को छोड़कर तुमने उनके सजदे, उनके सामने रुकू, उनके सामने तवाफ, अल्लाह की इबादतों को तुमने उनके लिए खास किया। कौम आद के सामने हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने यही तौहीद की दावत रखी, किसकी दावत रखी, कि अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत न करो, अल्लाह के सिवा किसी और की पूजा और पाठ न करो, और सुनो अल्लाह वहदहू ला शरीक ने इरशाद फरमाया वइला समूद अखाहुम सालिहन قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره, हमने कौम समूद में सालिह को भेजा, सालिह ने भी अपनी कौम के सामने यही बात कही, कहे मेरी कौम के लोगों, एक अल्लाह की इबादत और बंदगी करो, और अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत और बंदगी ना करो, तौहीद की दावत। इसी तरह वइला मदयन अखाहुम शुएबन, हमने मदयन की तरफ शुएब को भेजा, शुएब ने भी अपनी कौम के सामने यही बात कही, क्या कहा, या कौम इबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरो, ऐ मेरी कौम के लोगों, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत और बंदगी न करो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो अबुल अंबिया कहलाते हैं, जो अबुल अंबिया कहलाते हैं, इमाम तौहीद कहलाते हैं, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ, अल्लाह ने फरमाया कि और जब इब्राहिम ने अपने बाप और अपनी कौम के सामने इस बात का ऐलान किया कि ऐ मेरे वालिद, ऐ मेरे कौम के लोगों,
कान खोल कर सुन लो, जिनकी तुम इबादत करते हो हम उससे बराअत का इजहार करते हैं, जिनकी तुम पैरवी करते हो, जिनकी तुम इबादत और बंदगी करते हो हम उनसे नफरत करते हैं, हम तो उस रब की इबादत और बंदगी करते हैं, हम उस रब की इबादत करते हैं जिस रब ने मुझे पैदा किया है और वही मुझे सही रास्ते की रहनुमाई भी फरमाता है। और अल्लाह वाहदहु ला शरीक ने इसी तरह से तमाम रसूलों के पैदा होने का मकसद बयान फरमाते हुए कुरान करीम में जिक्र किया कि हमने जितने भी रसूल भेजे, हमने जितने भी अंबिया भेजे, इन तमाम रसूलों के भेजने का मकसद क्या था, सबब क्या था? अल्लाह वाहदहु ला शरीक ने फरमाया वमा अरसलना मिन कब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नुही इलैह अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून। ऐ मेरे हबीब, हमने आपसे पहले जितने भी रसूलों को भेजा है, आपसे पहले हमने जितने भी रसूलों को भेजा है, सब रसूलों को हमने इसी बात की वसीयत की है, हमने इसी बात की ताकीद की थी, इसी बात की वही की थी कि जाके दुनिया के सामने ये कहो अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून, ऐ लोगो अल्लाह के सिवा कोई माबूदे हकीकी नहीं है, अल्लाह के सिवा कोई माबूदे बरहक नहीं है, फाबुदून तो सिर्फ उसी अल्लाह की इबादत करो, उसी अल्लाह की पैरवी करो, उसी अल्लाह की बंदगी करो। हजरत यूसुफ अलैहिस और फिर अंबिया, ये तो नबियों की बेसत का अल्लाह तबारक तआला ने तस्करा फरमाया, रसूलों की बेसत का और एक एक नाम लेकर के भी कुरान करीम में अल्लाह वाहदहु ला शरीक ने यह बात फरमाया कि जो दीन, जिस दीन की हमने वसीयत की थी वो दीन कौन सा दीन है, वो दीन तौहीद है, वो दीन तौहीद है, शिर्क से परहेज करने का हुक्म और अल्लाह की वहदानियत का, अल्लाह की तौहीद का क़याम, हमने इसके लिए नबियों को भेजा था, नाम ले लेकर के अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में बयान फरमाया। और फिर अंबिया अलैहिस्सलाम ने भी, अंबिया अलैहिस्सलाम में भी देखो, चाहे वो नूह अलैहिस्सलाम हो, चाहे वो इब्राहिम हो, चाहे वो मूसा हो, चाहे वो ईसा हो, चाहे हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, चाहे याकूब हो, चाहे यूसुफ हो, जितने भी हैं जब अपनी कौम के सामने जाते हैं तो सबसे पहले किस बात की दावत देते हैं, सबसे पहले किस बात से लोगों को मना करते हैं, वो सुनने की जरूरत है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखो, जेल में बंद कर दिए गए, जेल के अंदर पैक कर दिए गए, वहां पहुंचते हैं किसी चीज की फिक्र नहीं होती है, कौम के सामने क्या बयान करते हैं, या साहिबी सिजन अरबाब मुतफर्रकून खैरुन अम अल्लाहुल वाहिदुल कहार। ऐ मेरे जेल में रहने वाले भाइयों, हजरत यूसुफ जेल में बैठकर दावा दे रहे हैं, अरे मेरे जेल में रहने वाले दोस्तों जरा बतलाओ, क्या अरबाब मुतफर्रिकून, क्या ये मुख्तलिफ रब जो तुम लोगों ने बनाए हैं, मुख्तलिफ लोगों की जो इबादत और पैरवी तुम लोग कर रहे हो, ये बेहतर है अमिल्लाहुल वाहिदुल कहार या एक अल्लाह बेहतर है? तुम मुख्तलिफ लोगों के सामने सरतरेज होते हो, ये बेहतर है या एक रब के सामने, एक अल्लाह के सामने तुम अपनी गर्दनों को झुकाओ, वो बेहतर है? मा ताबदून मिन दूनिही इल्ला अस्माउन समयतुमुहा अंतुम वआबाउकुम, ऐ मेरी कौम के लोगों, ऐ मेरे जेल में रहने वाले दोस्तों, अल्लाह के सिवा जिन लोगों की तुम इबादत करते हो और जिनको तुमने बहुत बड़ा बुजुर्ग समझा हुआ है, उनको तुमने नाम दिए हुए हैं, ये वो नाम है जिसको तुमने गढ़ा है, तुम्हारे बाप दादाओं ने गढ़ा है, मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान, अल्लाह ने इसके ऊपर कोई दलील नहीं उतारी है, अल्लाह ने इसके ऊपर कोई दलील नहीं उतारी है। ये गैरों की तुम पूजा और परस्तिश जो करते हो, तुमने किसी को बनाया हुआ है, फला नाम दिया हुआ है, तुमने उनके बारे में बुजुर्गियत का ढोंग रचाया हुआ है,
अल्लाह ने इनकी बुजुर्गियत पर कोई दलील नहीं नाजिल फरमाई है। मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान, अल्लाह ने इसके ऊपर कोई दलील नाजिल नहीं फरमाई है। इनल हुक्म इल्ला लिल्लाह, याद रखो अल्लाह ही का हुक्म चलने वाला है। अल्लाह ने हुक्म दिया है हमें कि अल्लाह ने हुक्म दिया है कि अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत और बंदगी न करो, सिर्फ अल्लाह की इबादत और बंदगी करो। ज़ालिका दीनुल क़य्यिम, ज़ालिका दीनुल, यही सीधा दीन है, यही दुरुस्त दीन है। क्या कि अल्लाह की तमाम मखलूकात की इबादतों से मुंह मोड़कर सिर्फ अल्लाह की इबादत और बंदगी करना, यही क्या है? ज़ालिका ज़ालिका दीनुल क़य्यिम, यही दुरुस्त दीन है, यही बेहतरीन दीन है, यही मजबूत और ठोस दीन है। वलाकिन्ना अक्सर الناس لا يعلمون, अल्लाहु अकबर, लेकिन बहुत ज्यादा लोग हैं जो इस बात से गाफिल हैं, उन्हें पता नहीं है दीन की न जाने क्या क्या ताबीरें की हैं, क्या क्या चीजें दीन के नाम पर घुसेड़ी हैं, क्या क्या चीजों को उन्होंने दीन समझा हुआ है। कोई मुख्तलिफ बुजुर्गों को रब बनाया हुआ है, कोई पीरों से ज्यादा नशीनों इमामों और उलमाओं को अपना माबूद बन समझा हुआ है, उन्हें रब बनाकर हलालो हराम की टोकरी उनके गले में डाली हुई है कि ये जो कुछ भी कहेंगे हक कहेंगे। किसी ने मजारों और कब्रों की इबादत को दीन समझा हुआ है, किसी ने बुतों के दीन की इबादत को दीन समझा हुआ है, किसी ने इन सबसे हुकूमत कायम करने को दीन समझा हुआ है, किसी ने इंतखाबात में हिस्सा लेने को दीन समझा हुआ है, किसी ने कुर्सी हासिल करने को दीन समझा हुआ है, किसी ने दीन का मतलब स्टेट से बताया है कि दीन स्टेट का नाम है, रियासत काहिरा का नाम है। अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाह कहता है कि दीन इसका नाम नहीं है बल्कि दीन नाम है, खालिस तौहीद का नाम दीन है, और अल्लाह उसके रसूल की इताअत और पैरवी का नाम दीन है। इसके सिवा और कोई चीज दीन नहीं है। असल दीन हजरत यूसुफ क्या कह रहे हैं? ज़ालिका दीनुल क़य्यिम, यही सीधा दीन है, यही दुरुस्त दीन है। लेकिन अक्सर लोग ऐसे हैं जो इस बात को नहीं जानते हैं। तो मेरे अजीज मेरे दोस्त, यही वजह है कि हम अंबिया अलैहिस्सलाम की जब दावत पर नजर डालते हैं कुरान में और अहादीस में, तो हम देखते हैं सारे अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी कौम में जब भेजे जाते हैं तो उनके दावत की इब्तिदा, उनके दावत की शुरुआत होती है तौहीद से, उनकी दावत की शुरुआत होती है, आगाज होता है तौहीद से। और हर नबी अपनी कौम के सामने अलल ऐलान तौहीद का डंका बजाता है, अलल ऐलान तौहीद की तरफ लोगों को दावत देता है और शिर्क से लोगों को बाज रखता है। ये नहीं कि चलो उनको ये दावत देता है कोई बात नहीं, अपने अखलाक सही कर लो, अपने हुकूमत हासिल कर लो, हुकूमत की बागडोर हमारे हाथ में दे दो, जोड़ तोड़ कर लो, आओ प्लानिंग करते हैं, आओ सियासत में घुसते हैं, आओ इख्तलाफात, आओ आओ जो है आओ आओ जो है एक दूसरे को हम ये करते हैं वो करते हैं, मुजाहरात करते हैं और जो है इलेक्शन करते हैं, इंतखाबात करते हैं। अंबिया अलैहिस्सलाम दुनिया में इसके लिए नहीं भेजे गए बल्कि वो अल्लाह के दीन को कायम करने के लिए अपनी ताकत भर, उन्होंने कोशिश भर इस दीन को कायम किया और वो अपना अजर व सवाब लेकर के इस दुनिया से रुखसत भी हुए। ये बताओ जो भी नबी आया कलाम पाक बतला रहा है, हर नबी ने तौहीद की दावत दी है और हर नबी और जितने भी मुसलहीन उम्मत गुजरे हैं सबों ने तौहीद की दावत दी है और सबों ने अपने दावत की इब्तिदा और शुरुआत इसी अकीदे की तसहीह से की है, इसी अकीदे की इस्लाह से की है कि पहले अकीदा दुरुस्त करो, पहले अकीदा दुरुस्त करो। दीगर नबियों की शरीयतें तो मुख्तलिफ थी, कवानीन मुख्तलिफ थे, किसी के यहाँ चर्बी खाना हराम तो किसी के यहाँ चर्बी खाना हलाल, किसी के यहाँ अगर जिस्म में नजासत लग जाए तो उस कपड़े को फाड़ देना उनके यहाँ फर्ज था, और किसी के यहाँ अगर उस नजासत को धुल दिया जाए फिर भी कपड़ा पाक हो जाए। गलत शरीयतें मुख्तलिफ थी, किसी के यहाँ बहन से शादी करना हलाल था, नबियों की शरीयतें मुख्तलिफ थी। लेकिन जो चीज तमाम नबियों की मुत्तहिद थी, जो चीज तमाम नबियों के अंदर एक थी, वो कौन सी चीज थी? वो तौहीद थी।
तमाम नबियों के यहाँ तौहीद का मसला मुत्तफिक था, उसमें कतान अल्लाह ने उन्हें इख्तलाफ करने से मना फरमाया था कि ला ततफर्रकू फी, इस दीन तय्यिब में, इस दीन तौहीद में इख्तलाफ न करना। तो हमें इन आयात के हवाले से इस बात का अंदाजा लगा कि जो दीन कायम करने का हमको हुक्म दिया गया है वो कौन सा दीन है, बोलो तौहीद का दीन है। शिर्क की जड़ें निकालेंगे, शिर्क की जड़ों को निकाल कर फेंको और तौहीद की जड़ों को दुनिया के अंदर कायम करो। हम इसीलिए पैदा किए गए हैं, इसीलिए नबियों को भेजा गया है और इसीलिए हमें भी भेजा गया है। चुनांचे पाक परवरदिगार ने कुरान करीम के अंदर वाज़ह तौर पर जहां नबियों की पैदाइश का मकसद बतलाया है, वहीं हमारी भी पैदाइश का रब ने मकसद जिक्र किया है कि वमा खलक्तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि हमने इंसानों को और जिन्नातों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, तौहीद को गालिब करने के लिए पैदा किया है, शिर्क के मुंह पर कालक लगाने के लिए, शिर्क को दुनिया से खत्म करने के लिए हमने तुमको पैदा किया है कि तुम इबादत करो अल्लाह वहदहु ला शरीक की और शिर्क को दुनिया से मिटाओ, इसलिए हम इस दुनिया में पैदा किए गए हैं। इसलिए नहीं कि हम हुकूमतें लें, हाँ इसलिए नहीं, अरे भैया हुकूमतें लेके क्या करोगे, दिलों पे हुक्मरानी करो, दिलों पे। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिलों पे हुक्मरानी की है, दिलों को तब्दील किया है, दिमागों को तब्दील किया है, तब जा करके एक इस्लामी रियासत कायम हुई है। तुम दिलों के अंदर सलम बिठाए बैठे रखो, कोई कहीं जा करके मुंह मारे, कोई किसी चौखट के ऊपर फरियाद करे, कोई कहीं जाके चादर कायम करे, ये बताओ इससे ये दीन का मजाक नहीं है, है? ये दीन इस्लाम का तमस्खुर नहीं है? और तुम हुकूमत लेकर के कुर्सी लेकर के ठाट से बैठे रहो और खलास और उनकी परवरिश और इन्हीं शिर्क व बिदात को परवान चढ़ाते रहो, ऐसे दीन पे लानत है, ऐसे धर्म पे लानत है और ऐसे ऐसी हुकूमत पे लानत है। इसलिए हमारी पैदाइश का मकसद अल्लाह वहदहु ला शरीक के दीन को कायम करना, और वो दीन समझ लो धोखे में ना आना। बहुत सारे लोग हैं धोखा देते हैं, क्या अरे हम इकामत इलाहिया कायम करना चाहते हैं, मियां ये तो सिर्फ तुम्हारी जुबान है लेकिन तुमने आज आज तक और कहते हैं कि इकामत इलाहिया हुकूमत कायम करेंगे, और ये जो नमाज रोजा और हज ज़कात की मौलवी लोग दावत देते हैं ये तो जरिया है, जरिया इस हुकूमत को कायम करने का क्या है, बोलो इस हुकूमत को कायम करने का जरिया है, वसाइल है ये कुर्सी तक पहुंचने के लिए। हमारे मुसलमानों में शायद आप लोग वाकिफ ना हो, ऐसे लोग भी मौजूद हैं कि इस नमाज को, रोजे को, हज को, ज़कात को, इसको अरकान इस्लाम को कहते हैं ट्रेनिंग कोर्स है, तैयारी हो रही है। क्या है ये ट्रेनिंग कोर्स है, उठक बैठक है। अगर तुमने हुकूमत हासिल करने की नीयत से नमाज रोजे हज ज़कात ना किए तो तुम इसके अजर व सवाब से भी महरूम हो जाओगे। अस्तग़फिरुल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। इसका मतलब यह है तमाम अंबिया इसीलिए आए थे कि वो हुकूमत कायम करें, तौहीद का सहारा लेकर हुकूमत कायम करें। अगर इस पैमाने पर हम नबियों को देखते हैं, हम सहाबा को देखते हैं, ताबईन को देखते हैं, और दुनिया और जब से नबियों का सिलसिला शुरू हुआ वहां से लेकर आज तक मुस्लिहीन अंबिया और रसूल को देखते हैं, 99 में से कोई एक नबी मिलेगा जिसने मुकम्मल रियासत कायम की हो, वरना कोई नबी ऐसा नहीं है दुनिया के अंदर जो आया हो उसने हुकूमत बर्दा की हो और हुकूमत कायम की हो। इसका मतलब यह है अस्तग़फिरुल्लाह और हजार बार अस्तग़फिरुल्लाह कि वो अंबिया अपने मिशन में, अपनी दावत में कामयाब होकर के नहीं गए, वो नाकामयाब होकर के गए। यही मतलब हुआ कि नहीं हुआ, बोलो। कितनी बड़ी चोट है, इसको समझने की जरूरत है मेरे अजीज, मेरे दोस्त। बात लंबी ना होने पाए इसलिए मैं आगे बढ़ता हूँ। गरज करने का मतलब, कहने का मतलब यह है कि जितने दीन का मफहूम समझो और दीन के कायम करने का मतलब समझो, किसी के बहकावे में ना हो। ये एक आदमी के दिमाग की उपज है, उस एक आदमी ने इस तरह की हरकत की कि अपने दिमाग से उसने दीन की मुख्तलिफ ताबीरें करके और इबादत की मुख्तलिफ तशरीहें करके अपने मन को उसने शांति दी है, लेकिन कुरान और सुन्नत उसके इस फिक्र की तर्दीद कर
करते हैं, उसके इस नहज की और उसके इस अंदाजे कलाम की और अंदाजे तहरीर की कुरान और सुन्नत तर्दीद करते हैं, क्योंकि अल्लाह और उसके रसूल ने जो दीन हमें दिया है वो दीन दीन तौहीद है, तौहीद का दीन है। जितने अंबिया आए वो तौहीद को गालिब करने के लिए आए, शिर्क की जड़ों को मिटाने के लिए आए। और आगे आते हैं अल्लाह तबारक ताला ने, और यही दीन है, यही हकीकी इस्लाम है, और इसी के ऊपर पूरी इबादत की बुनियाद कायम है। अगर तौहीद दिल के अंदर मौजूद नहीं है तो तुम्हारी नमाज भी नहीं, तुम्हारा रोजा भी नहीं, तुम्हारे हज, तुम्हारे ज़कात भी नहीं, अल्लाह तबारक ताला के हाँ उसकी कोई कबूलियत नहीं है। और यही वजह है कि पैगंबर इस्लाम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और इनका जिक्र तो छोड़ो, इसी तौहीद के लिए हजरत अबुल अंबिया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुकूमत कोई हासिल नहीं थी, लेकिन इसी तौहीद के कायम करने की वजह से, तौहीद की दावत देने की वजह से, शिर्क की जड़ें मिटाने की वजह से उन्हें किन किन आजमाइशों से नहीं गुजरना पड़ा। उनको शहर छुड़ाया गया, उनको बाप ने घर से निकाला, और फिर उन्हें आग में जलाया गया, और फिर न जाने कितने नबियों को इसी तौहीद के लिए कत्ल किया गया, इसी तौहीद की दावत के लिए नबियों के जिस्मों को दो टुकड़े किया गया, उनके सरों के ऊपर आरी चलाई गई, उनके जिस्मों को लोहे के आंकड़ों से उनके जिस्मों को, उनके गोश्तों को खुरच खा गया। लेकिन इस तौहीद के लिए उन्होंने दावत को तर्क न किया। और तो और हमारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखो, इसी तौहीद को कायम करने के लिए मक्के की धरती पर 13 बरस तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौमों का मुकाबला किया और कौमों को तौहीद की दावत देते रहे, और इसकी पादाश में, इसी दावत तौहीद के सिले में, इसी शिर्क की मजम्मत और बुराई में अल्लाह के नबी को क्या क्या तकलीफें नहीं दी गई, क्या क्या मसाइब से आपको दो चार नहीं होना पड़ा, कितनी लालचें दी गई। एक शख्स आया, उसने कहा, और कुफार के चंद टोलियों के लोग आए, उन्होंने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम जो दावत दे रहे हो ये बतलाओ, तुम अपनी दावत से कब बाज आओगे, कब बाज आओगे? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा करो, अगर तुम्हें हुकूमत चाहिए, अगर तुम्हें मक्के की सरदारी चाहिए, तो हम तुम्हें अपना सरदार मानने के लिए तैयार हैं, तुम हमारे हुक्मरान बन जाओ, तुम हमारे हाकिम बन जाओ। अगर तुम्हें लड़की चाहिए तो कुरैश की खूबसूरत से खूबसूरत लड़कियां तुम्हारे घर में पहुंचा दी जाएंगी। तुम्हें दौलत चाहिए तो ये बतलाओ, कितनी दौलत चाहिए, हम तुम्हें दौलत में तौल देंगे। लेकिन तुमसे यही मुतालबा है कि ये जो तुम तौहीद की दावत देते हो, इससे तुम बाज आ जाओ, इससे तुम बाज आ जाओ, हमारे बुतों को गालियां ना दो, हमारे बुजुर्गों को, माँ बाप को बेवकूफ आमद ना बतलाओ, बाज आ जाओ अपनी दावत से। पैगंबर इस्लाम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत अल्लाह के तौहीद को गालिब करने के लिए थी, अल्लाह के तौहीद को कायम करने के लिए थी, हुकूमत लेने के लिए होती तो कुफ्फारे मक्का ने हुकूमत की पेशकश भी की थी, पैगंबर इस्लाम ने उसे अपने जूते की नोक पे रखा था। हुकूमत नहीं, सरदारी नहीं, दौलत नहीं, दौलत नहीं, कुर्सी नहीं, लड़की नहीं, अरे ये दावत थी खालिसतन अल्लाह के लिए थी, अल्लाह की वहदानियत का झंडा गाड़ने के लिए थी, अल्लाह की तौहीद का गालिब का गलबा करने के लिए ये दावत थी। तो जो लोग अल्लाह की तौहीद को गालिब करने के लिए, अल्लाह के इस इबादत तौहीद को दुनिया के अंदर गालिब करने के लिए उठते हैं, वो हुकूमतों की परवाह नहीं करते, वो हुकूमतों की कुर्सियों पे नजर नहीं रखते, वो सियासतों में, गंदी सियासतों में वहां जाके इलेक्शन नहीं लड़ा करते, वहां जाकर के वोटिंग नहीं करवाते हैं, वहां जाकर के कन्वेंशन नहीं करते हैं, और न जाने क्या क्या जोड़ तोड़ हराम और हलाल इसमें किया जाता है हमारे यहाँ की। आज वही तो मेरे अजीज, असल दावत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 13 बरस तक मक्के की धरती पर जिस दीन को कायम करने के लिए कोशिश और जिद्दोजहद की, वो दीन दीने तौहीद है। वो दीन कौन सा दीन है? दीने तौहीद है। इसीलिए और वही दीने तौहीद, और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उस दीने तौहीद की दावत से वहां रोक दिए गए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा, आप अपने सहाबा को लेकर के मदीना हिजरत कर गए। अलगर्ज आगे बढ़ते हैं इसी दावत तौहीद में, हमने ये बात अच्छी तरह से समझ ली और हमने ये बात अच्छी तरह से अपने जहनों में बिठा ली कि दीन का मफहूम क्या है, दीन का मतलब क्या है। दीन का मफहूम अल्लाह की तौहीद, अल्लाह की इबादत, और
अल्लाह और उसके रसूल की इताअत और पैरवी करना है। यह है दीन का मफहूम और यह है दीन का मतलब। इस सिलसिले में उलमा का यह हक बनता है इस दौर के उम्मत के, और हर दौर में उलमा ने अल्हम्दुलिल्लाह यही बात की है कि वो अल्लाह के दीन तौहीद की दावत और उसकी नशर-ओ-इशारत में हमेशा वो पेश पेश रहे हैं। सहाबे कराम से लेकर के ताबईन, तबे ताबईन और जितने भी मुस्लिहीन उम्मत और शुहदा जितने भी हैं, सबों ने दावत तौहीद के लिए जिद्दोजहद और उसकी कोशिश की है। उन्होंने कभी हुकूमतों पे नजर न डाली, उन्होंने कभी कुर्सियों की तरफ नजर उठा के न देखा, बल्कि अगर ऐसे भी अइमा गुजरे हैं कि उन्हें कुर्सियां सौंपी गई तो उन्होंने कुर्सियों को भी लात मार दिया। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के दीन के गलबे के लिए, अल्लाह के दीन को कायम करने के लिए वो कोशा रहते थे, वो हुकूमतों के, वो सरदारियों के लालचों में नहीं पड़ते थे। और ऐसी सूरत में अंबिया के वारिस चूंकि उलमाए कराम हैं, उलमा चूंकि अंबिया के वारिस होते हैं, उलमा का भी यही फर्ज बनता है कि आज भी अपने माहौल में, अपने समाज में, अपनी सोसाइटी में, या जितने भी मुबल्लिगीन हैं, या जितने भी दावत और तबलीग के काम करने वाले लोग हैं, उनका ये फर्ज बनता है कि वो इसी दावत तौहीद से अपने दावत की इत्तेदा करें, दावत तौहीद को दुनिया के अंदर कायम करने की कोशिश करें। आज दावत तौहीद के मरहले में तीन चार किस्म के उलमा पाए जाते हैं, जैसा कि मैंने इब्तिदा में बताया। कोई तो वो है जो दावत तौहीद को लेकर कुछ उलमा उठे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह समाज और सोसाइटी में बाकायदे तौहीद की नशर-ओ-इशारत हो रही है, सुन्नत का फरोग हो रहा है, बिदात से रोका जा रहा है, शिर्क से रोका जा रहा है। तो ऐसे लोगों के मुकाबले में बड़े बड़े मौलवी और बड़े बड़े चुगे चुगो दस्तार वाले इस तरह से आ चुके हैं कि उनके ऊपर न जाने किस तरह के और जाने किस तरह की बेहुदा बातें, उनके ऊपर तोहमतें, इफ्तिरात लगाई जा रही हैं। और कुछ वर्मा का मौकिफ तौहीद के मसले में यह है कि वो तौहीद से किनारा कशी अख्तियार करते हुए उन्होंने दीन को हुकूमत और सियासत और न जाने क्या क्या से ताबीर करना शुरू की। फिर वो तौहीद को का मसला उम्मत के सामने नहीं रखते। क्यों? इसलिए कि अगर तौहीद का मसला उम्मत के सामने रखा जाएगा तो मियां नमाज पढ़ने के लिए अगर दावत हो तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत तुमसे इख्तलाफ नहीं करेगी। रोजा रखने की दावत हो, इख्तलाफ नहीं होगा। हज करने की दावत हो, इख्तलाफ नहीं होगा। ज़कात देने की दावत हो, इख्तलाफ नहीं होगा। इख्तलाफ कहां होगा? इख्तलाफ वहां होगा जब तुम ये कहोगे कि ऐ लोगो, ये नजर नियाज जो तुम दूसरों के लिए करते हो सिर्फ अल्लाह के लिए करो। ऐ लोगो, जो तुम मजारों और कब्रों को पुकारते हो, अपने बुजुर्गों और सालेहीन को पुकारते हो, ऐ लोगो, इनको न पुकारो, सिर्फ अल्लाह वाहदहू ला शरीक को पुकारो। जब तुम ये कहोगे कि ऐ लोगो, अल्लाह के लिए तवाफ है, कब्रों का तवाफ ना करो, ऐ लोगो, सजदा अल्लाह के लिए है, गैरों के सजदे ना करो, ऐ लोगो, पुकारो, मदद तलब करो तो सिर्फ अल्लाह से तलब करो, गैरों से इस्तगासा ना करो, गैरों को मदद के लिए ना पुकारो। इख्तलाफ वहां होगा, वहां तुम्हें तोहमतें लगाई जाएंगी, वहां तुम्हारे ऊपर इत्तेहाम होंगे, वहां तुमको कत्ल करने की साजिश की जाएगी, वहां पर टूटेंगे लोग, वहां जमातें मुंतशिर होंगी, वहां लोग बिखरेंगे। तो इसलिए कोई भी इस मसले को नहीं छेड़ता है। चुनांचे आप देखें जितनी जमातें हमारे मुल्कों में चल रही हैं, आज यही हाल है। तौहीद की दावत कोई नहीं देता, शिर्क से कोई नहीं रोकता। दुनिया हमारे हिंदुस्तान, हमारे पाकिस्तान, बांग्लादेश के अंदर कदम कदम पे कब्रों की परस्तिश हो रही है, गली गली में सालेहीन और बुजुर्गों की न जाने कहां से इतनी पैदावार। कहते भी हैं सालेहीन कम हैं, लेकिन रोज मरते हैं, कब्रें बनती हैं उनके सामने, नजर नियाज हर जुमेरात को देखें, हर जुमेरात को मुर्गे, हर सालाना उर्स और मिले वो धूम धड़के के साथ की जा रही है। क्यों? इसलिए कि अक्सरियत ऐसी है, वमा युमिनु अक्सरहुम बिललाहि इल्ला मुशरिकुन, अक्सरियत उन लोगों की है जो मुशरिक हैं, जुबान से तौहीद का दावा करते हैं, जुबान से तौहीद का दावा करते हैं, लेकिन बबातिन उनके आमाल में शिर्क है। वो तात में अल्लाह की इताअत में शिर्क करते हैं और अल्लाह की इबादतों में भी लोगों को शरीक करते हैं, इस वजह से उन्हीं की अक्सरियत है। और जब तौहीद की बात होती है तो तानो तशरीह दी जाती है। मेरे अजीज, तो कुछ इस तरह से उलमा का और हमारे यहाँ इसीलिए इस तौहीद के मसले को नहीं छेड़ा जाता है। क्यों? डिप्लोमेसी चली जाती है। अगर तुम तौहीद की बात करोगे सीटें कटेंगी, तौहीद की बात करोगे वोटिंग में हमें वोट नहीं मिलेगा, हमें ये नहीं मिलेगा, हमें कुर्सी तक, और फिर
और दुनिया भर के मकासिद होते हैं उसके पीछे, वो जानते हैं अच्छी तरह से, इसलिए इस तौहीद का तस्करा नहीं होता है। जबकि हमारा ये फर्ज है कि हम इसकी इत्तिदा तौहीद से करें, क्योंकि यही नबियों का मनहज है, यही रसूलों का मनहज और तरीका है, और इसी दीन को कायम करने के लिए अल्लाह तबारक तआला ने नबियों को भेजा, रसूलों को भेजा। और अल्लाह तबारक तआला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, वलकद बासना फी कुल्ली उम्मतिन रसूलन अन इबुदुल्लाह वाजतनिबुत तागूत, हमने हर उम्मत में रसूलों को भेजा है और हमने सबको यही वसीयत की थी कि लोगों अल्लाह की इबादत और बंदगी करो, वाजतनिबुत तागूत और तागूत से बचते रहना। और तागूत किसको कहते हैं? ताहूत कहते हैं अल्लाह के सिवा जिन जिन लोगों की इबादत और परस्तिश की जाए, वो सब के सब उसकी रजा और पसंद से वो सब के सब ताहूत होते हैं, शैतानी चक्रों से बचते रहना। इसीलिए उलमा के ऊपर ये वाजिब है कि इस और जितनी भी तहरीकें और तंजीमें हमारे मुल्कों के अंदर हैं, सबके ऊपर ये वाजिब है किसी तौहीद से अगर वो सही मनहज पर हैं तो इब्तिदा इसी तौहीद से करें। नमाज, रोजे, हज, ज़कात, ये बाद की बात है, पहले उम्मत को शिर्क से बचाया जाए, तौहीद के ऊपर उन्हें गामजन किया जाए, उसके बाद नमाज का नंबर आएगा। और आज अक्सर बेशतर मुसलमान इसी शिर्क के अंदर डूबे हुए हैं, मगर आज उसकी तरफ लोग ध्यान नहीं देते हैं। मुसलमानों, आखिरी बात, अल्लाह का एक वादा और वो अल्लाह की खुशखबरी सुना के मैं अपनी बात खत्म करना चाहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुमसे क्या वादा किया है, और वो वादा सुनो और दुनिया के लोगों को ये वादा अल्लाह तबारक व तआला का जाके बतला दो कि कुरान के पढ़ने वालों, मुसलमानों, जरा अल्लाह के इस वादे के ऊपर भी ध्यान दो, अल्लाह तबारक तआला ने तुमसे क्या वादा लिया है। अल्लाह ने फरमाया, वअदल्लाहु लजीना आमनू मिनकुम, बड़ी कीमती आयत करीमा है कुरान की, तो एक एक आयत कीमती है, लेकिन जरा हम मुसलमानों के लिए इसके अंदर बहुत ज्यादा बशारतें और खुशखबरियां हैं, जरा सुनने की जरूरत है। वअदल्लाहु लजीना आमनू मिनकुम वअमिलुस सालिहाती लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्ض कमा इस्तखलफल लजीना من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم امنا يعبدونني ولا يشركون بي شيئا। अल्लाह तबारक तआला ने मोमिनों से वादा फरमाया है, अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह का वादा है उन लोगों से जो अल्लाह के ऊपर ईमान लाए, ईमान का मतलब अच्छी तरह से आपको पता है, यानी शिर्क से बाज रहें, मुकम्मल अल्लाह तबारक तआला के ऊपर ईमान लाएं, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न करें, ईमान लाएं अल्लाह के ऊपर खालिस दिल के साथ, नंबर एक। नंबर दो, अल्लाह ने फरमाया वअमिलुस सालिहात, और नेक अमाल करें। और नेक अमाल कौन है? हमारा आपका बनाया हुआ अमल या अल्लाह और उसके रसूल का बतलाया हुआ अमल? बोलो, अल्लाह और उसके रसूल का। फैन्ना खैरल किताब किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे बेहतरीन हिदायत, सबसे बेहतरीन अमल वो अमल है जिसके ऊपर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर लगी हो। मदीने वाले का बतलाया हुआ अमल सालेह होगा, हमने, तुमने, उन्होंने जो अमल बना लिया है वो अच्छा है या बुरा हमें कैसे पता है? अल्लाह को पसंद है ना पसंद हमें कैसे मालूम है? लेकिन जिस अमल की सनद है, जिस अमल की सनद अल्लाह ताला ने दी है, और जिस अमल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करके गए हैं और हमें बतला के गए हैं, उस अमल के भी अच्छे होने में कोई शक, कोई शुबा हो सकता है? तो इसलिए नेक ईमान लाओ और नेक अमल करो, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा और पैरवी करो, उसमें तीसरे को दाखिल। हाँ, ये नुक्ता ध्यान में रखना, तीसरे को दाखिल ना करना। अल्लाह के ऊपर सच्चा और पक्का ईमान लाओ और वो अमल करो, उस जैसा अमल करो जिस तरह से मदनी ताजदार जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह
صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے ہمیں بتلایا ہے. عقیدہ ہو کہ نماز ہو کہ روزہ ہو کہ حج ہو کہ زکات ہو, سب کچھ اللہ کے رسول بتلا کے گئے ہیں. معاملات ہو, اقتصادیات ہو, معیشت ہو, معاش ہو, رہن ہو, ذہن ہو, سب کچھ اللہ کے نبی بتلا کے گئے ہیں. اس طرح کا عمل کرو, وہ عمل صالح ہے. تو ایمان لاؤ, عمل صالح کرو. اللہ فرماتا ہے مسلمانوں خوش ہو جاؤ اور توبہ کرو, توبہ کرو اللہ کے لیے. یہ خوشخبریاں کافروں کے لیے نہیں ہیں, یہ خوشخبریاں بےمانوں کے لیے نہیں ہیں, یہ خوشخبریاں دھوکے بازوں کے لیے نہیں ہیں, یہ خوشخبریاں منافقوں کے لیے نہیں ہیں, یہ خوشخبریاں ان کے لیے نہیں ہیں جو زبانی دعوے کرتے ہیں اور عمل میں تیسرے کو شامل کرتے ہیں. یہ خوشخبریاں ان لوگوں کے لیے ہیں جو اللہ کے اوپر سچا پکا ایمان لاتے ہیں اور عمل کرتے ہیں. اللہ فرماتا ہے لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ, ارے حکومت کو مانگنے والوں, سیاست کی گندی نالیوں میں گھس کر اوٹ حاصل کر کے دین کا پہیہ پاچا کرنے والوں اور دین کی غلط سلط تعبیرات کر کے امت کو گمراہ کرنے والوں, تمہیں قرآن آواز دیتا ہے, تم بادشاہت چاہتے ہو, تم حکومت چاہتے ہو, تم سیاست, تم سرداری چاہتے ہو, تم قیادت اور رہنمائی چاہتے ہو, آؤ اللہ کا قرآن تمہیں آواز دے رہا ہے, اللہ تمہیں آواز دے رہا ہے. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ, لیکن معاملہ اصل میں بڑا کڑوا ہے, حلق سے نیچے نہیں گزرتا ہے, اس لیے بیچارے دور بھاگتے ہیں. اس مرحلے پر یہ جو اللہ نے بتایا نا ایمان صالح, عمل اور ایمان, ایمان خالص, یہ بڑا کڑوا نسخہ ہے, اس لیے لوگ اس پہ ٹھہرتے نہیں ہیں جلدی, تک آسان راستے ڈھونڈتے ہیں. ہم سے بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ مولانا آپ کی کیسے جنات کے موضوع پہ ہے, جنات کیسے چھوائیں. ہم نے کہا کیسے دیکھ لو, کہتے بڑا لمبا ہے اس میں معاملہ. ہم نے کہا لمبا نہیں ہے, یہ کہو تمہیں شاق گزرتا ہے ان تعلیمات پر عمل کرنے کے لیے جو ہم نے تمہیں بتلائی ہیں, اس سے تم خالص مومن بن سکتے ہو, اس لیے تم دور بھاگتے ہو. تمہیں پلا پلایا بنا بنایا حلوا ملے, آتی ہو چکے ہو اس کے, بس وہی کھا لو, اس میں کچھ بھی ہو, حرام ملا ہو حلال ملا ہو, اس کے عادی بن چکے ہو, اس لیے آرام پسند ہو چکے ہو, اس لیے تمہیں وہ باتیں بڑی لمبی لگتی ہیں. ارے ایمان, عمل صالح اور اچھے اخلاق اور شرکیات سے دور, اطاعت رسول, اگر تم یہ تمام سب کرو, پانچوں وقت کی نماز کی پابندی کرو, گھر کو اسلامی ماحول بناؤ, قرآن و سنت کے مطابق گھر کو بناؤ, تو بتاؤ اس میں کون سا خرچ لگتا ہے, اس میں کون سی تکلیف ہوتی ہے. لیکن ڈرتے ہیں, سابقہ جنات کا ہے, جنات یہ بھی تو دیکھتا ہے کہ ہمیں چھڑانے کے لیے کتنے پاور کا آدمی آیا ہے, ہاں تو ڈرتے ہیں اگر ہم اس کو بیوی سے اتر کر ہمیں اٹھا کے پٹک دے, ہاں اس لیے نہیں عمل کرتے ہیں. تو کہاں جاتے ہیں؟ تب جادوگروں کے پاس جاتے ہیں, پلیتوں کے پاس جاتے ہیں, پیروں کے پاس جاتے ہیں, سجادہ نشینوں کے پاس جاتے ہیں, انہیں آسان نسخہ وہ بتا دیتا ہے, سفید مرغا لے آؤ, کالا مرغا لے آؤ, زعفران لے آؤ, یہ لے آؤ, ہنڈی لے آؤ, پتیلی لے آؤ, اور جو لے آؤ تو فلانا لے آؤ, تو کاغذ لے آؤ, تو یہ لے آؤ لے آؤ, اور پھر اس کو اپنا اور اتنے 100 روپے لگیں گے, یہ پلیتے جلانے پڑیں گے, یہ کرنے پڑیں گے, یہ انہیں آسان لگتا ہے کہ پیسہ دے دو باقی ختم. اب وہ ایک جن نگر اس کے اوپر ہوتا ہے تو سینکڑوں جن اس کو بھیج دیتا ہے, اور وقتی طور پر اس کو تھوڑا آرام مل جاتا ہے تو یہ سمجھتا ہے جنات چلا گیا, اور اس کے بعد دوبارہ جب حملہ کرتا ہے تو پھر یوں سمجھو وہ پرماننٹ اس پیر کا کسٹمر بن جاتا ہے, پرماننٹ مریض, ہاں ابدی مریض بن جاتا ہے وہ. تو پھر اس کو لوٹتا ہے, اور پھر خصوص اگر اسے پتا چلے کہ یہ سعودیہ سے آیا ہوا مرغا ہے, جب تو اس کی اللہ اکبر, اس کی تو ہری ہری, اس کی تو ہری ہری تمہاری ساری کمائیاں کھینچ کھینچ کر مختلف بہانوں سے اس طرح سے وہ بٹورتا ہے. اس لیے اصل میں عمل کرنے میں مشکل ہوتی ہے, عمل کرنے میں مشکل ہوتی ہے, وہ نفس کے بندے اصل میں ہو جاتے ہیں. اس لیے ان نسخوں پہ عمل نہیں کریں گے. اللہ نے کیا فرمایا, ایمان رکھو اللہ کے اوپر اور عمل صالح کرو, بالکل نبی کا طریقہ اختیار کرو, نبی جیسی شکل و صورت, نبی جیسا لباس, نبی جیسا طور طریقہ, نبی جیسا گھر, نبی جیسے معاملات اپنے زندگی کے اندر پیدا کرو,
پھر دیکھو کہ کس طرح سے اللہ کی رحمتیں اترتی ہیں. کیا ہوگا؟ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ. ارے حکومت قائم کرنے والوں سنو, پروردگار تمہیں بڑا آسان نسخہ بتا رہا ہے, سچا پکا ایمان لاؤ اور نیک عمل کرو. اللہ فرماتا ہے ہم ایسے لوگوں کو اس زمین کا مالک بنا دیں گے, اس زمین کے اوپر خلیفہ بنا دیں گے. کما استخلف الذین من قبلہم, جس طرح ان سے پہلے لوگوں کو ہم نے اس زمین کے اوپر خلیفہ بنایا, اسی طرح ہم اس زمین کا مالک انہیں بنا دیں گے. اللہ اکبر. کیا ہوگا؟ ووٹ کے ذریعے سے حکومت ملتی ہے, مظاہرے سے. جب تک یہ دلوں میں سنم رہیں گے نا, تب تک تمہیں اللہ ملک نہیں دے گا. بیٹا بڑا پیارا ہے, لاڈلا ہوتا ہے, نور نظر ہوتا ہے. بیٹے نے ضد کی, ابو گاڑی کی چابی دے دو, میں ڈرائیونگ کروں گا. آپ کو پتا ہے یہ تو گیئر بدلنا نہیں جانتا, سیٹ پہ بیٹھنا کتنی معلوم. چلو ٹھیک ہے, اتنا کم از کم معلوم ہے, تھوڑا بہت جانتا ہے, لیکن کہاں گھسنا چاہیے, کہاں لیفٹ رائٹ مارنا چاہیے, کہاں اسپیڈ بریکر ہے, کہاں کی کون کون سا اشارہ ہے, کہاں اشارہ ہے, کہاں کیسے کیا کرنا ہے, اس کو پتا نہیں گاڑی کو کنٹرول کرنے کا. یہ بتاؤ, آپ اپنے بیٹے کے ہاتھ میں وہ چابی دے دو گے؟ نہیں دے سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ آپ کا لاڈلا ہے, آپ اس پہ ظلم نہیں کریں گے. لیکن اگر آپ نے بیٹے کے ہاتھ میں چابی دے دی تو پھر کیا ہوگا؟ اللہ اکبر. پھر آپ کا دل مطمئن نہیں رہے گا. بیٹا اگر بیٹے سے کہو گے بیٹا یہ ٹریننگ لے لے, یہ ٹریننگ لے لے, پھر جب وہ ٹریننگ میں کامیاب ہو جائے گا, پھر آپ اپنے ساتھ بٹھا کر کے ذرا سا اس کی ڈرائیونگ بھی دیکھیں گے. ڈرائیونگ دیکھتے کر کے بھی جب اسے چابی دیں گے تو نصیحت کریں گے, بیٹا فاسٹ, ذرا تیز نہ چلنا, اسپیڈ سے گاڑی نہ بھگانا, آرام سے سکون سے چلنے میں سہولتیں ہیں, آرام ہے, اسی کے اندر سلامتی ہے, بیٹا آرام سے چلنا. دس نصیحتیں کریں گے آپ اس کو کہ نہیں کریں گے؟ تو بتاؤ, اتنی بڑی کائنات کی سرداری, اتنی بڑی کائنات کی چابی اللہ تبارک تعالیٰ ان مردہ پرستوں, قبر پرستوں کو دے گا جو اس کی عبادتوں میں خیانت کرتے ہیں, جو اس کے دین کا تہیا پاچا کرتے ہیں, جو اس کے دین کا تمسخر اور مذاق اڑاتے ہیں. مثال دے رہا ہوں میں سمجھنے کے لیے, مثال سمجھو. اللہ اپنے اللہ اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا ہے, اللہ ظالم نہیں ہے, لیکن اللہ تمہیں اس طرح کا کردار تمہارے اندر دیکھنا چاہتا ہے. ارے وہی گدریوں نے, وہی بکریوں کے چرواہے, اسی عرب کی دھرتی والوں نے, اسی عرب کی دھرتی پر جس پہ تم رہ رہے ہو, یہی کہ بکریوں کے چرواہوں نے نبی کی نبوت کا اقرار کر کے اور اللہ کی عبادت کے اوپر عمل کر کے اور نبی کی باتوں کا اپنی پیشانیوں پہ جھومر بنا کر کے, نبی کی اطاعت و فرما برداری کر کے, یہ گدریے جو بکریاں چلاتے تھے, اونٹ چلاتے تھے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے صرف اپنی توحید اور نبی کی سنت کو قائم کرنے کی وجہ سے اس ملک کا حکمراں بنایا کہ نہیں بنایا, اس زمین کا مالک بنایا کہ نہیں بنایا؟ بولو, بنایا یا نہیں بنایا؟ اللہ نے اس ملک کی بادشاہی دے دی. قیصر و کسرا کے تاج آ رہے ہیں قدموں میں, حضرت عمر فاروق اعظم کے قدموں میں پڑے ہوئے ہیں, کوئی وقت کوئی اہمیت نہیں. بتاؤ ان گڈریوں کو وہ حکمت کون بتلایا تھا؟ کیا آج وہ حکمت نہیں ہے؟ آج وہ تعلیم نہیں ہے؟ ارے ہیں وہ تعلیم, پر اس تعلیم کے اوپر عمل کرنے والا کہاں ہے؟ اس نسخہ کیمیا کے اوپر عمل کرنے والا کہاں ہے؟ تم نے تو آج حکومت حاصل کرنے کے آسان بہانے ڈھونڈے ہیں. کیا؟ بھوک ہڑتال کرو, مظاہرے کرو, قرآن لے کے روڈوں پر ماؤں بہنوں کو نکالو. ہمارے ملکوں میں یہ بھی چل رہا ہے. کیا یہ نقاب کون سا کٹ؟ وہ بلی کٹ, پتنی اتنی آنکھیں نظر آتی ہیں, سارا جادو تو آنکھوں میں ہوتا ہے, وہ آنکھیں کھلی رہتی ہیں. اور یہ نقاب لپیٹ کے قرآن ہاتھ میں دے کے بڑی بڑی جماعتوں کے بڑے بڑے لیڈر آگے آگے اور قرآن ہاتھ دے کر کے, کیا ہمیں قرآن چاہیے, ہمیں قرآن چاہیے. مظاہرے کرنے سے اسلام آئے گا؟ ارے اسلام کسی طوطے کا نام ہے کہ اٹھایا کرسی پر بٹھایا اور چالو ہو گئے؟ اسلام اس کا نام نہیں ہے. پیغمبر اسلام نے دلوں پہ حکمرانی کی ہے, پیغمبر اسلام نے 13 برس تک توحید کی دعوت دے دے کر کے انہیں کندن بنایا ہے. تم مزاروں کے اوپر بھی جا کر کے چادریں ڈالنے والوں, پھول چڑھانے والوں,
अल्लाह के सामने सुबह शाम वादा करते हो, इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं, तेरी ही बंदगी करते हैं, फिर गैरों के चौखटों पे जाके चादरें चढ़ाकर वहां तुम अपनी नुसरत और हिमायत की दुआएं करते हो, तो तुम्हारा ये तेरी ही इबादत करते और तुझसे ही मदद चाहते ये मसला नहीं है, बल्कि तुम गोया ये कहते हो रब से कि इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह हम तेरी भी इबादत करते हैं और तुझसे भी मदद चाहते हैं और गैरों से भी। इस तरह हुकूमत नहीं मिलती। अल्लाह तबारक व तआला जब तक तुम सही ढंग से कुरान और सुन्नत को अपने अंदर नाफिज नहीं करोगे और अल्लाह तुम्हें आजमा नहीं लेगा, तब तक इस जमीन को खराब करने के लिए, इस जमीन के अंदर फितना फसाद बर्पा करने के लिए, इस्लाम के नाम पर अल्लाह के दीन पर पट्टा लगाने के लिए तुम्हें देगा। ये ममलकत सऊदी अरबिया जिसकी छांव में हम बैठकर आराम और सुकून से सांस ले रहे हैं, ये किसकी बरकत है? ये उसी इमामुल मुजद्दिद मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह के दावत और तबलीग की बरकत है। यहाँ भी कब्र पूजे जाते थे, यहाँ भी पहाड़ों की परस्तिश होती थी, आज से 100-150 बरस पहले की बात है, यहाँ भी मजारों के ऊपर सजदे होते थे, यहाँ भी नजर नियाज और बकरे चढ़ाए जाते थे, यहाँ भी दरख्तों तक की पूजा होती थी। ये ज़ैद बिन खत्ताब की कब्र है, ये उमर बिन खत्ताब, ये फला की। लेकिन एक मर्द मुजाहिद ने एक हाथ में तलवार, दूसरे हाथ में कुरान सुन्नत की दावत लेकर वो खड़ा हुआ और तौहीद की दावत से लोगों के दिलों को मुनव्वर किया। तो आज जब तौहीद के नामो निशान मिट गए, शिर्क के आसार खत्म हो गए, वो मकबरे जो अल्लाह की रहमतों को रोके हुए थे, वो गुंबदे, वो मनारे मजारों के ऊपर बनाए हुए जो अल्लाह की रहमतों बरकतों की रुकावट बने हुए थे, उस मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब मर्द मुजाहिद ने रहमतुल्लाह अलैह, उसने इस दोषों को सऊदी जमीन को शिर्क से पाक और साफ किया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने आसमानों से भी और जमीनों से भी बरकतों के खजाने खोल दिए और आज इनके बाप दादा जो कभी खजूरों के लिए तरसते थे, जो कभी हिंदुस्तान से, मुत्तहिदा हिंदुस्तान से बोरियों में सूखी रोटियां भर करके लाते थे और खाते थे, अपनी औलाद को खिलाते थे, जो कभी केलों के छिलकों के लिए तरसते थे, यही सऊदी आज देखें, आज पूरी दुनिया के लोग यहाँ अपनी रोजी रोटी ढूंढने के लिए आए हुए हैं कि नहीं आए हुए, बताओ ये किसकी बरकत है? ये बात लोगों की नजरों में नहीं समझ आती। ये इतना बड़ा मौजज़ा थी, इतनी बड़ी अल्लाह की रहमत और बरकत और इतना बड़ा अल्लाह की, ये इतनी बड़ी अल्लाह की निशानी, ये हमारे मुल्लाओं की समझ में नहीं आती है। और वो अपने आप को जो इस्लाम के अलमबरदार कहते हैं, वो तो इससे भी बड़े धोखेबाज हैं, उनकी भी समझ में ये बात नहीं आती। क्यों? वो अपनी मनमर्जी, अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक हुकूमत करना चाहते हैं, वो कुरान और सुन्नत की बालादस्ती के मुताबिक हुकूमत नहीं करना चाहते हैं। कोई भी मस्जिद है इसी ममलकत सऊदी अरबिया के अंदर, चले जाओ, दिल में कोई वसवसा नहीं पैदा होता है कि पैदा होता है, कोई खिलाफ, कोई झगड़ा, कोई मुजाहरा, कोई मुनाजरा, कोई बहस, क्या यहां उलमा नहीं है? इनके पैरों के धोवन के बराबर भी तुम नहीं हो पाए मुल्कों में। ऐसे ऐसे उलमा मुस्तहिद फकीह मौजूद हैं, ऐसे ऐसे मशायख मौजूद हैं, खुदबों के धूल के बराबर भी नहीं हो हमारे मुल्कों में, इन्हें भी गालियां दी जाती हैं, हमारे मुल्कों में इन्हें भी गालियां दी जाती हैं, और ईरान को बहुत अच्छा इस्लामी मुल्क करार दिया जाता है। हाँ, हमारे कानों ने सुना, आज एक लीडर ने हिंदुस्तान के अंदर, मैं मौजूद था, उसने कहा, और 500 ईरानी उसके स्टेज पर बैठे हुए, मेरी आंखों में देखा, मैं वॉलंटियर था, SIM एक फिरका, एक ज़ेली तंजीम है जमात इस्लामी की, उसने कहा कि आज दुनिया के अंदर अगर कहीं इस्लामी कानून नाफिज है तो वो दुनिया का कोई मुल्क नहीं, सऊदीया नहीं, पाकिस्तान नहीं, बल्कि वो वाहिद मुल्क ईरान है जहां इस्लामी हुकूमत कायम है। ए ईरानी एजेंट, इसके अलावा मैं क्या कहूं? और उसके बाद मैंने ये बिल्ला निकाला वॉलेंटियर का, मैंने कहा मां सलाम, मेरा साथी कहने लगा क्यों भाई? अरे हमने कहा यार छोड़ो, हम तो जानते नहीं थे। कहने क्या हुआ? मैंने कहा यार तुम लोग तो ईरानी एजेंट लगते हो। बोले क्यों?
अरे यार तुम लोग ईरान की सपोर्ट की बात कर रहे हो, अरे वो खुमैनी खबीस काफिर जिसका ये अकीदा हो कि अगर अल्लाह ने हमें हरमैन हमारे कब्जे में दिया तो सबसे पहले उन दोनों बुतों को उनकी कब्र से निकालूंगा, माई आयशा को निकालूंगा, उनके ऊपर जिना की हद कायम करूंगा, तुम ऐसे एजेंट के, ऐसे खबीस और ऐसे काफिर के एजेंट हो, हमें तुम्हारे ईमान में शक हो रहा है। और ये कौन लोग हैं, ये 500 मुंह में टाटा बांधे हुए ईरानी, ये तुम्हारे दोस्त हैं? औजु बिल्ला, मुझे तो पता नहीं था कि तुम लोग एक ईरान के एजेंट हो। अस्तग़फिरुल्लाह, मैंने वही देकर के मां सलामा करके मैं चलाया। ये हकीकतें हैं। आज ये सजा सजाया नजर नहीं आता, वो कहते हैं ये भी गुलाम है। क्यों क्यों कहते हैं? उनकी मंशा के मुताबिक, उनकी मंशा के मुताबिक उनकी ख्वाहिशात, वो फितनो फसाद असल में नहीं होता है, इसलिए वो चाहते हैं हमें मिल जाए सब कुछ। उन्हें कयामत आ जाएगी, इस जमीन का वारिस अल्लाह नहीं बनाएगा। रब्बानी की बात पल्ले बांध लो, नोट कर लो, ये किसी बड़े की बड़ नहीं, ये किसी बड़े की बड़ नहीं, तुम मर जाओगे, अल्लाह तुम्हें इस जमीन का वारिस नहीं बनाएगा। क्यों? इसके वारिस जैसी सिफत पैदा करो, कुरानी सिफत पैदा करो, अपने अपने मुल्कों से शिर्क को मिटाओ, तौहीद का आलम बलंद करो, और जितने शिर्क के मजाहिर हैं, चाहे वो ताजियों की शक्ल में हो, शद्दों की शक्ल में हो, अलमों की शक्ल में हो, कब्रों की शक्ल में हो, जो इस्लाम के नाम पर पूजी जाती हैं, इन सबको साफ करो। जब तुम ये साफ करोगे तब अल्लाह तुम्हारा रोब लोगों के दिलों में डालेगा। अल्लाह तुम्हारा रोब लोगों के दिलों में डालेगा और फिर अल्लाह तुम्हें इस दुनिया का वारिस बनाएगा। और सुनो, और क्या करेगा? खुशखबरियां सुनो, वारिस हो गए। ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर एक इस्लामी मम्लकत का खुदादाद कयाम हो गया। हुआ या नहीं हुआ? हुआ या नहीं हुआ? सिर्फ ममलकत मिल जाने से नहीं कुछ होता है। अल्लाह वहदहु ला शरीक आगे फरमा रहा है, हम ममलकत भी देंगे और अगर सही ढर्रे पे रहे तो। अल्लाह फरमाता है, वला युमक्किनन्ना लहुम दीनहुमुल लज़ी तबा लहुम, हमारा जो पसंदीदा दीन है हम उस मुल्क में उस दीन को गालिब भी कर देंगे। अल्लाह क्या कर देंगे? हम लोगों के दिलों को फेर देंगे, लोगों के दिलों को तुम्हारी मुट्ठियों में दे देंगे। तुम जो बोलोगे बहैसियत हुक्मरा, उसके ऊपर लोग आमन्ना और सद्दखना कहेंगे। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? दीन गालिब हो जाएगा। और अल्लाह फरमाता है, वले दीन भी गालिब हो गया, लेकिन ये बताओ, सब कुछ तुम्हारे पास हुकूमत हो, सब कुछ मौजूद हो, लेकिन तुम्हें हमेशा खतरा रहे दूसरा मुल्क वाला तुम्हारे ऊपर कब्जा कर लेगा, तो कोई उस मुल्क के हासिल करने से कोई फायदा? कोई फायदा? अरे भाई, तुमने दौलत कमा ली, घर में बंद किया, लेकिन हमेशा दगदगा लगा रहेगा, क्लाइंट को पाए दरवाजा को खत्म कर दे, ऐसे माल से कोई फायदा, ऐसी दौलत से कोई फायदा नहीं मिल सकता है। अल्लाह देखो अपनी नेमत बयान फरमा रहा है, हम तुम्हें इस जमीन का मालिक भी बनाएंगे, अपने दीन को गालिब भी करेंगे। अल्लाह अकबर, वला युबदिलन्नहुम मिन बादी खौफिहिम अमना, और हम तुम्हारे खौफ और डर को अमन और शांति में तब्दील कर देंगे। अल्लाह अकबर, इससे बढ़ के दौलत और क्या होगी? बोलो, सूखी रोटी भी खा के प्लेटफॉर्म पे पड़े हैं या किसी सहरा में पड़े हैं, अमन ही अमन है, कोई टच करने वाला नहीं है, इससे बढ़ के और दौलत क्या होगी? बोलो, तुम्हारी तिजोरियां भरी रहें, हर किस्म की नेमतें मौजूद हो, हाजिर हो, गुलाम हो, खादिम हो, सब कुछ, लेकिन तुम्हें कोई कह दे कि 10-12 गुंडे तुम्हारी चोह में लगे हुए हैं, आज रात 12 बजे तुम्हारे घर में कूदने वाले हैं, ये बताओ तुम्हें नींद आएगी? बोलो, आएगी? नहीं आएगी। क्यों? क्यों? सब कुछ है, अमन नहीं है, सब कुछ है, अमन नहीं है। और सब कुछ ना रहे, अमन रहे, तो कितनी बड़ी, कितने बड़े मन की बात है, ये है कि नहीं?
तुम गाड़ी लेके रात को सऊदीया के किसी भी कोने में चले जाओ, तुम्हारे बीवी बच्चे भी बैठे हो, कोई फिकर नहीं, उमरा करने जा रहे हो, फास रफ्ता किसी होटल पे रुक गए, एकदम सन्नाटा है, होटल में तीन चार आदमी है, तुम अकेले अपनी बीवी बच्चों के साथ, लेकिन बेधड़क रुकते हो, रुकते हो कि नहीं रुकते हो, रुकते हो कि नहीं रुकते हो, बेझिझक रुकते हो, ना वहां पुलिस की गाड़ी है, ना कुछ है, ना कुछ है, और रुकते हो, खाना खाते हो, लेते हो अपने बीवी बच्चों को, बैठ के आराम से सब कुछ करके वहां पहलुल्ला करके फिर सफर करते हो, है नहीं, कोई डर, कोई खौफ, कोई दहशत महसूस होती है? और जरा यही अपने मुल्कों हिंदुस्तान में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, जरा मगरिब के बाद गाड़ी लेकर के अपने बीवी बच्चों को सजा संवार करके आप जरा जाएं 50 किलोमीटर जाएं, माएं सदका उतारना शुरू करेंगी, भैया कहां जा रहा है, कहां जा रहा है, अरे इतनी अच्छी घड़ी पहना हुआ है, हाथ काट लेंगे, घड़ी के बदले हाथ काट लेंगे, जालिम तुम्हारी मोटरसाइकिल, बीवी बच्चे, इज्जत आबरू लूट जाएगी, है कि नहीं बोलो? अपने देश में है, अपने वतन में है, अपने मुल्क में है, लेकिन अमन नहीं है, क्यों? अल्लाह ने फरमाया तुमसे सिर्फ एक मुतालबा है, एक तो ईमान लाओ, दूसरे अमले सालेह करो, चार मुतालबे किए अल्लाह ने, ध्यान से सुनो, चार मुतालबे हैं, ईमान लाओ, अल्लाह ईमान ले आया, अल्लाह ने कहा वो मायूमिनु अक्सरहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुशरिकून, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ईमान का दावा करते हैं पर वो मुशरिक होते हैं, वो शिर्क करते हैं, चलो अल्लाह ठीक है हम अमले सालेह कर रहे हैं, अमले सालेह कर रहे हैं, अल्लाह फरमाता है अमले सालेह भी वो काबिले कबूल है जो मेरे नबी का बतलाया हुआ हो, मेरे नबी की मुहर जिसके ऊपर लगी हो, वो अमल अमले सालेह होगा, उसमें तीसरे का कोई दखल नहीं होगा। तीसरी शर्त अल्लाह ने क्या लगाई, अल्लाह ने लगाया तीसरी शर्त, याबुदूननी याबुदूननी, सिर्फ मेरी इबादत करो, सिर्फ अल्लाह, बात खत्म हो गई, अल्लाह ने कहा नहीं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं इबादत भी करते हैं लेकिन रब के साथ शिर्क भी करते हैं, अल्लाह ने फरमाया याबुदूननी वला युशरिकून बी शैया, अल्लाह की इबादत भी ऐसी करो कि अल्लाह की इबादतों में किसी बड़े से बड़े मखलूक को या छोटी से छोटी मखलूक को जर्रा बराबर शरीक भी ना करो, जर्रा बराबर, याबुदूननी वला युशरिकून बी शैया, सिर्फ मेरी इबादत करो, मेरे साथ किसी को शरीक। कितनी शर्तें हो गई, चार, ईमान लाओ, मोहम्मद रसूलुल्लाह ने जो हिदायत दी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी तरह अमल करो, उनके नक्शे कदम पर तीसरे को दाखिल ना करो। तीसरी और तीसरी चीज क्या है, मेरी ही इबादत व बंदगी करो, इबादत को मेरे लिए खालिस कर दो। चौथी क्या है, मेरे साथ किसी को शरीक। ये जिस दम तुम कर लोगे अल्लाह फरमाता है जमीन का मालिक भी बना देंगे, अपने दीन को गालिब भी कर देंगे और अमन और शांति भी अता करेंगे। आई समझ में, आप तो नहीं ना गुमराह हो गए, आप तो नहीं ना भटक सकते, ये रब्बानी की बात नहीं है, ये अल्लाह वहदहु ला शरीक का कलाम है। एक दफा और आयत करीमा पढ़ के उसका तर्जमा बता दूं ताकि अच्छी तरह से समझ आ जाए। अल्लाह ने फरमाया वअदल्लाहु लजीना आमनू मिनकुम, अल्लाह अपना वादा बयान फरमा रहा और अल्लाह अपने वादे में झूठा नहीं है, अल्लाह सच्चा है, हम तुम वो झूठे हो सकते हैं, फिर ये वादे अल्लाह के क्यों नहीं पूरे होते बताओ? हर जमात हमारे यहाँ यही तो कह रही है, क्या हम बहुत ज्यादा हैं, हम हक पर हैं, हम ही लोग जन्नती हैं, हैं? तो अल्लाह का वादा पूरा होना चाहिए कि नहीं? पता चल रहा है कमियां हैं, पता चल रहा है अभी बहुत सारी कमियां हैं, अल्लाह की इबादत का दावा भी है, अमल सालेह भी करते हैं, लेकिन वो अमल जो खुद का बनाया हुआ वो करते हैं, अल्लाह को खुद का बनाया हुआ अमल पसंद नहीं है, अल्लाह को मोहम्मद रसूलुल्लाह का बताया हुआ अमल वो पसंद है, तुम्हारा बनाया हुआ अमल, तुम्हारा घरेलू मजहब, तुम्हारा घरेलू दीन अल्लाह को पसंद नहीं है। अल्लाह का वादा है तुम में से उन लोगों के लिए जो ईमान लाए, अमल सालेह किया,
لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ, اللہ انہیں زمین کا مالک بنا دے گا جیسے ان سے پہلے لوگوں کو مالک بنایا ہے. وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ, اور انہیں اس دین کے اپنے دین کو ان کے لیے جو پسندیدہ دین ہے اس دنیا کے اندر غالب کر دے گا. وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا, اور ان کے دلوں سے خوف و دہشت کو نکال کر امن و شانتی ان کے ملک کے اوپر نافذ کرے گا. يَعْبُدُونَنِي وَلَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا, میرے ساتھ عبادت کریں, میری ہی عبادت کریں اور میرے ساتھ کسی کو شریک. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اور سنو ایک آیت کریمہ کا ترجمہ اور بات ختم. اللہ نے فرمایا کیوں بھائی شرک کی اتنی بڑی بیان؟ اللہ نے فرمایا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اس لیے کہ وہ نمازی بھی ہوں, ایمان والے بھی ہوں, روزے دار بھی ہوں, حج بھی کر رہے ہوں, زکات بھی دے رہے ہوں, صدقہ بھی دے رہے ہوں, اخلاق بھی اچھے ہوں, دین کے لیے جذبہ بھی ہو, سب کچھ ہو, لیکن اگر وہ شرک کر لیں گے لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, تو جو بھی عمل وہ کرتے ہیں وہ کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو سارے کا سارا برباد ہو جائے گا. سارے کا سارا, سن رہے ہو, سمجھ رہے ہو مسلمانوں, جاگ رہے ہو کہ سو رہے ہو بتاؤ؟ جگانے آئے ہیں, جگانے, اس چوکھٹ کی نگہبانی کر رہے ہیں. ہاں, کسی شخصیت یا کسی جماعت کی دعوت نہیں ہے بلکہ دعوت ہے تو ایک رب کے قرآن کی ہے اور ایک مدینے والے کے فرمان کی ہے. یہی ہماری دعوت کا خلاصہ ہے, یہی دین ہے. شرک سے بچو, شرک سے بچو, توحید کا کو قائم کرو اور پیارے نبی کی اطاعت اور فرما برداری کرو, یہی میری دعوت ہے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وما علینا الا البلاغ, وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کوئی سوال ہے تو پوچھ سکتے ہیں, ٹائم اگر ہے تو پوچھ سکتے ہیں.